Hello guys, welcome to our channel anujindal.in. My name is Chetan and in today's session I'm going to discuss with all the aspirants out there who are preparing for SEBI exam that what is the eligibility requirement, kya kya eligibility conditions hai jo aapko fulfill karni hai, okay, before you start preparing for the examination, because there are certain educational qualifications, there are certain age limit restrictions that need to be fulfilled by a candidate who wants to prepare for, okay, or who wants to apply for SEBI grade exam, right? So let us start with the session. So before that, I think many of you would be already aware that we have launched live classes for all these three important examinations, that is RBI grade B, SEBI grade A and NABARD grade exam. So sabhi ke liye live classes launch ho chuki hai. So we are teaching the subjects, various subjects through live classes only, because live classes ke apne benefits hote hain. I think every one of us are aware of the benefits. So this is the entire schedule, the timing, the days, okay, everything is mentioned here. And yes, this is our application which can be downloaded from Google Play, a very very beneficial application for all the aspirants out there. Now in today's session I'll majorly talk about two points, that is educational qualification and age limit. Now you know that SEBI invites application for different streams like general stream, legal stream, IT, research, official language, okay. Although we offer course only for general stream, but I'll discuss the eligibility for all the streams. I'll start with general stream. Pehle general stream ke liye kya eligibility conditions hain unko dekhenge. After that I will also tell you about other streams also. And the age limit is common. If you are applying in any stream, age limit sabhi ke liye common hoti hai, theek hai na? Chaliye start karte hain. Starting with the general stream. So in general stream, any one of these, if you fulfill any one of these condition, then you are eligible, okay. Sari fulfill nahi karni, it means here any one, if you fulfill any one, then you are eligible to apply in the general stream of SEBI grade exam. Now what are the qualification requirements? Number one, ya to aapne master's degree karao, you have done a master's degree in any discipline bol rahe hain, kuch specific nahi kar raha hai, theek hai, master's degree in any discipline. और नंबर टू, बैचलर्स डिग्री इन लॉ, आपने लॉ में बैचलर्स डिग्री करी हो, ओके. और नंबर थ्री, बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है. अभी इसकी डिटेल्स बताऊंगा नेक्स्ट स्लाइड में कि इंजीनियरिंग में भी कौन सी फील्ड हो सकती है आपकी, या फॉर एग्जाम्पल क्या डिप्लोमा वर्क करेगा, इफ यू डन अ डिप्लोमा, ओके, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, विल इट वर्क. तो ये सारी चीजें भी डिस्कस करेंगे, द इंट्रिकेसीज ऑफ द एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट स्लाइड, ओके. सो बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, और रिकॉग्नाइज्ड मींस रिकॉग्नाइज्ड बाय यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, ओके. और नंबर फोर, इफ यू आर अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, CFA चार्टर्ड फाइनेंशियल एनालिस्ट, ओके, CS कंपनी सेक्रेटरी, और CWA कॉस्ट एंड वर्क्स अकाउंटेंट, ठीक है. अब CMA भी बोलते हैं इसको, सर्टिफाइड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, बट वट एवर मे बी द टर्मिनोलॉजी. बट अगर आपने कोई भी ऐसी प्रोफेशनल डिग्री, ठीक है, कर रखी है, तो भी आप एलिजिबल हो टू अप्लाई इन द जनरल स्ट्रीम. तो एनी वन ऑफ दीज, एक भी कर रखी है इनमें से कोई भी, तो आप एलिजिबल हो जाते हो. अब कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन आपसे डिस्कस करूंगा मैं. जैसे कि मैं बता रहा था पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, तो अब पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन एनी डिसिप्लिन, ठीक है, किसी भी डिसिप्लिन में अगर आपका पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट, इट विल बी एक्सेप्टेबल. वो एक्सेप्टेबल होगा, प्रोवाइडेड कंडीशन क्या है, द सेम इज रिकॉग्नाइज्ड एज इक्विवेलेंट टू अ मास्टर्स डिग्री. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको मास्टर्स डिग्री के इक्विवेलेंट अगर रिकॉग्नाइज कर रखा है, तो वो डिप्लोमा भी काउंट होगा, वो भी आपका इक्विवेलेंट टू मास्टर्स डिग्री ही माना जाएगा, ठीक है. इंजीनियरिंग की बात करी तो ये तो इंजीनियरिंग के लिए कोई स्ट्रीम स्पेसिफाई नहीं करी है. इट मींस अगर आपने इंजीनियरिंग किसी भी स्ट्रीम में करी है, दैट विल सफाइस टू अप्लाई फॉर दिस एग्जामिनेशन. द नेक्स्ट, कैंडिडेट्स हु हैव अपीयर्ड फॉर द फाइनल एग्जामिनेशंस, ओके, हो सकता है आपने फाइनल एग्जाम दे दिया हो फाइनल सेमेस्टर का या फाइनल ईयर का, अगर आपका सेमेस्टर सिस्टम है या फिर एनुअल सिस्टम है. तो इफ यू हैव रिटन, इफ यू हैव अपीयर्ड फॉर द फाइनल एग्जाम एंड वेटिंग फॉर द रिजल्ट, लेकिन अभी रिजल्ट नहीं आए हैं, ओके, देन ऑल्सो यू आर एलिजिबल टू अपियर फॉर फेज वन, फेज टू एंड फेज थ्री. फेज थ्री इज द इंटरव्यू.
तो आप एग्जाम में अपीयर हो सकते हो, सेबी एग्जाम में अपीयर हो सकते हो, अगर आपने अपने रिस्पेक्टिव ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का जो एग्जाम है उसका फाइनल एग्जाम आपने लिख दिया है, रिजल्ट नहीं आया है, देन यू आर एलिजिबल, ठीक है। एंड देन लास्ट, हाउएवर द ऑफर टू ज्वाइन सेबी टू द सिलेक्टेड कैंडिडेट्स शैल बी सब्जेक्ट टू प्रोडक्शन ऑफ नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स। लेकिन जब आपको ऑफर लेटर दिया जाता है, जब आप जाते हो फॉर एग्जाम्पल इंटरव्यू के लिए जाते हो, तो आपको फिर अपना नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स लेके जाना पड़ेगा, आपको शो करना पड़ेगा कि आपको वो डिग्री मिल गई है, ठीक है। ऑफर लेटर से पहले पहले आपके पास डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। आप एग्जाम दे चुके हो, उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए, ओके। डिग्री तो चलो जल्दी नहीं मिलती, व्हाट इट मींस हियर इज कि आपके आपको फाइनल मार्क्स मिल गए हो, यू हैव ऑब्टेन द फाइनल मार्क्स, आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए, विच शुड बी शोइंग कि आपने क्वालिफिकेशन अचीव कर लिया, आपने एग्जाम पास कर दिया है, ठीक है। सो दिस इज रिगार्डिंग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अपार्ट फ्रॉम दैट, अब कौन सी डेट, विच डेट विल बी कंसिडर्ड एज द पासिंग डेट ऑफ योर रिस्पेक्टिव ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन। द डेट ऑफ पासिंग एलिजिबिलिटी एग्जामिनेशन विल बी द डेट अपियरिंग ऑन द मार्कशीट। जो मार्कशीट पे डेट होगी वही डेट मानी जाएगी डेट ऑफ पासिंग। और प्रोविजनल सर्टिफिकेट, अगर आपको कोई प्रोविजनल सर्टिफिकेट इशू कर दिया है, ओके, तो उस पर जो डेट लिखी होगी दैट विल बी द डेट ऑफ पासिंग द एग्जामिनेशन, एलिजिबिलिटी एग्जामिनेशन, ओके। एंड ऐसा भी होता है कई बार कि कोई यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट वेबसाइट पे पब्लिश कर देता है, वो आपको रिजल्ट नहीं देता, इट पब्लिशेस द रिजल्ट ऑन द वेबसाइट। देन इन दैट केस, इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन, अ सर्टिफिकेट इशूड बाय द एप्रोप्रिएट अथॉरिटी ऑफ द यूनिवर्सिटी इंडिकेटिंग द डेट ऑन विच द रिजल्ट वॉज पोस्टेड। तो जिस दिन रिजल्ट को पोस्ट किया था वेबसाइट पे, वो डेट मानी जाएगी डेट ऑफ पासिंग द एग्जामिनेशन। तो एग्जाम में अप्लाई करने से पहले आप लोग चेक कर लेना आप सारी कंडीशंस फुलफिल कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ठीक है। अब बात करेंगे एज लिमिट की, ठीक है। हमने बात कर ली अबाउट द जनरल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अब एज लिमिट की बात कर रहे हैं। अब दिस एज लिमिट इज कॉमन फॉर ऑल द स्ट्रीम्स, वेदर यू आर अप्लाइंग फॉर जनरल, लीगल, आईटी, व्हाटएवर, ठीक है। तो एज लिमिट की बात करेंगे, अ कैंडिडेट मस्ट नॉट हैव एक्सीडेड द एज ऑफ 30 इयर्स। तो मिनिमम एज तो कहीं भी नहीं लिखी है, बट ऑब्वियसली आप ग्रेजुएट हो या पोस्ट ग्रेजुएट हो, वो बता चुका हूं मैं आपको, वो कंडीशन फुलफिल करनी पड़ेगी, बट एज सच मिनिमम एज इन्होंने नहीं लिखी है, बट मैक्सिमम एज बता दी है, एक्सीडेड द एज ऑफ 30 इयर्स। एक्सीडेड द मतलब मैक्सिमम, 30 से यू शुड नॉट एक्सीड 30 इयर्स, 30 इज द मैक्सिमम एज लिमिट, ओके। एज ऑन, अब एक डेट स्पेसिफाई कर देंगे, कट ऑफ डेट आपको दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं लास्ट ईयर का बता देता हूं कि लास्ट ईयर उन्होंने बोला था कि 31 दिसंबर 2021 तक, ओके, मतलब एज ऑन 31 दिसंबर 2021, एज ऑन दिस डेट यू शुड नॉट एक्सीड 30 इयर्स, एज ऑन दिस डेट यू शुड नॉट एक्सीड 30 इयर्स। तो कट ऑफ डेट वो आपको दे देते हैं जिससे आप चेक कर सकते हो अपनी एज को, ठीक है। और ये जो डेट होती है ये नोटिफिकेशन से कुछ दिन पहले, एक हफ्ता पहले की डेट होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे लास्ट टाइम जो आपको था जनवरी में आप लोग अप्लाई कर सकते थे, जनवरी में आपको कुछ 15 दिन आई थिंक दिए थे टू अप्लाई, 15-20 दिन जितने भी दिए थे, तो उन्होंने जनवरी से पहले की जो लास्ट डेट है 31 दिसंबर, जनवरी से प्रीवियस मंथ की डेट आपको कट ऑफ डेट दे दी, ठीक है। तो इस हिसाब से फिर वो आपको बता देंगे मस्ट हैव बीन बॉर्न ऑन और आफ्टर जो भी वो डेट आएगी। फॉर एग्जाम्पल 1st January 1992 आती है, कुछ भी वो डेट हो सकती है, तो उस हिसाब से ओके, मतलब वो डेट आपकी अपने आप कैलकुलेट हो जाएगी डिपेंडिंग अपॉन आपकी कट ऑफ डेट क्या है। तो 30 इयर्स आप एक्सीड, एज आपकी एक्सीड, आपकी एज 30 इयर्स से ज्यादा नहीं होनी चाहिए एज ऑन द कट ऑफ डेट, ठीक है। आफ्टर दैट ये जो 30 इयर्स की अपर एज लिमिट है इसकी रिलैक्सेशन मिलती है इफ यू बिलोंग टू एनी कैटेगरी। फॉर एग्जाम्पल इफ यू बिलोंग टू SC और ST कैटेगरी, ओके, देन देयर इज द 5 इयर्स रिलैक्सेशन, मींस आपकी एज लिमिट 30 से 35 हो जाती है, ओके। इफ यू बिलोंग टू OBC कैटेगरी देन योर अपर एज लिमिट इज नॉट 30, इट इज 33, 3 इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है, ठीक है। अब ओबीसी कैटेगरी में कंडीशन आती है दैट यू शुड बी फ्रॉम नॉन क्रीमी लेयर। अगर आप क्रीमी लेयर में हो तो आप जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हो, बट इफ यू आर फ्रॉम नॉन क्रीमी लेयर तो आपको ये रिलैक्सेशन मिल जाएगा, और इसका आपको सर्टिफिकेट भी देना पड़ता है टू सेबी। अब सर्टिफिकेट का थोड़ा सा मैं आपको बताऊं,
तो सबसे पहली बात, ओनली दोज कैंडिडेट्स बिलोंगिंग टू एनसीएल नॉन क्रीमी लेयर आर एलिजिबल टू अप्लाई, ठीक है। अब कैंडिडेट्स बिलोंगिंग टू ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर कैटेगरी शुड बी इन पोजेशन ऑफ अ ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट, एक सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, इशूड ऑन और आफ्टर, अब अगेन यहाँ पे एक डेट आपको दे देंगे, मतलब उनका कहने का मतलब होता है कि लेटेस्ट सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए, पुराना सर्टिफिकेट वर्क नहीं करेगा। तो फॉर एग्जाम्पल लास्ट ईयर जैसे एग्जाम हमारा जो मैंने बताया जनवरी 2022 में आप नोटिफिकेशन फॉर्म फिल कर सकते थे, तो यहाँ पे इन्होंने डेट दे दी 1 अप्रैल 2021 के बाद का सर्टिफिकेट होना चाहिए, मतलब लगभग एक साल पुराना ही मानते हैं, उससे ज्यादा पुराना नहीं मानते हैं। इशूड ऑन और आफ्टर अ पर्टिकुलर डेट एंड बिफोर द डेट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से पहले की डेट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद की डेट का सर्टिफिकेट होगा ऑब्वियसली वो वैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक आपको रेंज दे दी, एक विंडो दे दी जिस बीच में आपके सर्टिफिकेट की डेट लाई कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज समझना, ओबीसी लिस्ट स्टेट वाइज, हर एक स्टेट अपनी लिस्ट देती है ओबीसी कास्ट की, और सेंटर की अपनी लिस्ट है, तो यहाँ पे सेंटर की लिस्ट में आपका नाम होना चाहिए, योर कास्ट शुड बी आइडेंटिफाइड इन द सेंट्रल लिस्ट, ये इंपॉर्टेंट है, बिकॉज सेबी एक तरीके से आप देखोगे ऑलदोट इज एन ऑटोनोमस बॉडी बट एक सेंट्रलाइज्ड बॉडी है वो, तो सेंटर की लिस्ट यहाँ पे वर्क करती है। सेंटर का जो फॉर्मेट होता है आपका कैटेगरी कास्ट का जो सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होता है वो सेंटर का चलता है, तो योर कास्ट शुड बी आइडेंटिफाइड इन द सेंट्रल लिस्ट, ओके। आफ्टर दैट ठीक है, 3 साल की रिलैक्सेशन मिलती है ओबीसी में, 5 साल की मिलती है एससी और एसटी में, 10 साल की रिलैक्सेशन मिलती है पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, ठीक है, उनको 10 साल की यू नो रिलैक्सेशन मिलेगी। और अगर आप पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी में हो और आप ओबीसी कैटेगरी में भी लाई करते हो तो आपको डबल बेनिफिट मिलेगा, ओके, 10 साल पीडब्ल्यूडी का और 3 साल ओबीसी का, तो 13 ईयर्स की रिलैक्सेशन, मतलब यहां से तो आपकी हो जाएगी 30+10 40 ईयर्स आपकी हो जाएगी, मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे कितनी हो जाएगी 30+13, तो आप 43 ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो एग्जाम में। और अगर आप पीडब्ल्यूबीडी और एससी एसटी कैटेगरी में हो तो 30+15 45 ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये 13-15 कैसे आया, ये क्यूमुलेटिव इफेक्ट है, 10 साल देखो यहाँ लिखा है मैंने क्यूमुलेटिव, मतलब 10 साल पीडब्ल्यूडी की रिलैक्सेशन और 3 साल ओबीसी की रिलैक्सेशन, तो 10+3=13। सिमिलरली 15 कैसे आया, 10 फॉर पीडब्ल्यूडी एंड 5 फॉर एससी एसटी, तो 15। तो इस तरीके से क्यूमुलेटिव बेनिफिट मिलता है इसमें, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो आपने वी हैव डिस्कस्ड अबाउट एज लिमिट, नाउ अच्छा देयर इज अ फ्यू वन मोर इशू हियर दैट इफ यू आर एन एक्स सर्विसमैन, ठीक है, तो आपको 5 साल की रिलैक्सेशन मिलती है, मतलब 30 से 35 हो जाएगी। अब एक्स सर्विसमैन में क्या क्या इंक्लूड होता है, देखो दोज ऑफिसर्स हु आर परमानेंट ऑफिसर्स वो भी आते हैं, इट आल्सो इंक्लूड्स एमरजेंसी कमीशन्ड ऑफिसर्स, शॉर्ट सर्विस कमीशन्ड ऑफिसर्स जिनका एक पर्टिकुलर टेन्योर होता है 10 साल का, फॉर एग्जांपल 10 साल के लिए वो सर्विस में होते हैं, तो अगर उन्होंने कम से कम 5 साल की कंटिन्यूअस सर्विस दी है तो ये कंडीशन है, आपने कम से कम 5 साल की कंटिन्यूअस मिलिट्री सर्विस दी हो तो आप एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी में आते हो और आपको बेनिफिट मिल जाता है, रिलैक्सेशन मिल जाती है एज लिमिट में 5 साल की, ठीक है। अब आपने 5 साल कंप्लीट किया हो और कंप्लीशन के बाद आपको छुट्टी दे दी गई है, ऐसा नहीं हुआ है कि आपने कोई गलत काम किया, मिस कंडक्ट किया, मिस बिहेवियर किया, अगर उस रीजन से आपको निकाला गया है तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके अलावा और ऑन अकाउंट ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटी, कोई मिलिट्री सर्विस देते देते आपको कोई डिसेबिलिटी हो गई, कोई चोट ऐसी लग गई है जिससे आप सर्विस नहीं दे पा रहे हो, ठीक है, तो वो भी उसके कारण भी अगर आपका रिलीज हुआ है सर्विस से तो भी आप एलिजिबल हो, आपने क्योंकि 5 साल कंप्लीट कर लिया, तो यहाँ पे एंड है, 5 साल तो कंप्लीट कर ही लिया हो एंड हैव बीन रिलीज्ड ऑन अकाउंट ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटी, या नॉर्मली आपको रिलीज किया है, या फिर ऑन इनवैलिडमेंट, इनवैलिडमेंट भी यही होता है कि आपको कोई मेडिकल इश्यू है जिसके कारण आप सर्विस नहीं दे पा रहे हो, ठीक है। और इसके अलावा एक और यहाँ पे कंडीशन लिखी है नोटिफिकेशन में कि अगर आप 5 साल के बियॉन्ड आपका टर्म एक्सटेंड कर दिया जाता है, मतलब 5 साल आपने कंप्लीट कर लिए लेकिन आपका टेन्योर, आपका असाइनमेंट एक्सटेंड हो जाता है, तो उस केस में भी आप अप्लाई कर सकते हो, प्रोवाइडेड मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एक सर्टिफिकेट इशू करेगी फिर
ओके, इट विल से कि अगर आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मतलब आपको ऑफर लेटर मिल जाएगा, तो 3 महीने के अंदर अंदर हम आपको रिलीज कर देंगे। तो ये एक सर्टिफिकेट चाहिए होगा फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ठीक है। इसके बाद लास्ट हम बात कर लेते हैं अदर स्ट्रीम्स की, ठीक है। अदर स्ट्रीम्स के बारे में भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल लीगल स्ट्रीम। तो लीगल स्ट्रीम में क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए? बैचलर्स डिग्री इन लॉ फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट। तो यही सिंगल कंडीशन है, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, यही फुलफिल करनी पड़ेगी, ठीक है। उसके अलावा आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो इसमें एलिजिबल, इसमें ऑप्शन है आपके पास, मतलब बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग होनी चाहिए, बट वो आपके पास कुछ ऑप्शन है, या तो आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करा हो, और यू हैव डन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, और कंप्यूटर साइंस, ठीक है। और उसके अलावा एक और ऑप्शन है, आपने मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया हो, मतलब बैचलर्स आपने किसी भी फील्ड में कराओ, किसी भी स्ट्रीम में कराओ, लेकिन अगर आपने मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और बैचलर्स डिग्री इन एनी डिसिप्लिन विद अ पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन, ओके, इन कंप्यूटर्स, या फिर आपने किसी भी डिसिप्लिन में, किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन किया हो, लेकिन आपका पोस्ट ग्रेजुएशन जिसकी मिनिमम ड्यूरेशन 2 साल की होनी चाहिए, वो आपने आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर्स में किया हो। तो दिस इज फॉर आईटी स्ट्रीम, इफ यू वांट टू अप्लाई इन आईटी स्ट्रीम, ठीक है। उसके बाद रिसर्च स्ट्रीम की बात करेंगे, तो मास्टर्स डिग्री इन स्टैटिस्टिक्स इकोनॉमिक्स, यहाँ पे भी ऑप्शन है, या तो आपने स्टैटिस्टिक्स में मास्टर्स किया हो, देखो बैचलर्स की बात नहीं कर रहे, बैचलर्स किसी भी स्ट्रीम में चल जाएगा, लेकिन मास्टर्स होना चाहिए या तो स्टैट्स में, इकोनॉमिक्स में, या फिर कॉमर्स में, या फिर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन विद यू नो स्पेशलाइजेशन इन फाइनेंस, ओके, बेसिकली एमबीए की बात कर रहे हैं, एमबीए फाइनेंस, और इकोनोमेट्रिक्स फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट। और यहाँ पे वो कंडीशन भी आपकी वैलिड रहेगी जो पहले बताया था, कि अगर आपने अपने फाइनल ईयर के एग्जाम दे दिए हैं, ठीक है, रिजल्ट नहीं आया है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और ऑफिशियल लैंग्वेज स्ट्रीम में अप्लाई करना चाहते हो, तो मास्टर्स डिग्री इन हिंदी विद इंग्लिश एज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स एट बैचलर्स डिग्री लेवल, ओके। और एक और ऑप्शन है, पहला ऑप्शन क्या है, मास्टर्स डिग्री इन हिंदी, ओके, मतलब एमए हिंदी किया हो आपने, विद इंग्लिश एज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स एट बैचलर्स लेवल, और मास्टर्स डिग्री इन संस्कृत, यहां पे ऑप्शन है, संस्कृत में हो, इंग्लिश में हो, इकोनॉमिक्स में हो, कॉमर्स में हो, ओके, विद हिंदी एज अ सब्जेक्ट एट बैचलर्स डिग्री लेवल, ठीक है। तो ये 2 ऑप्शंस रहते हैं ऑफिशियल स्ट्रीम में, ठीक है। इसके अलावा अगर रिसर्च स्ट्रीम की बात करूं, इफ आई टॉक अबाउट रिसर्च स्ट्रीम, तो अ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, अगर डिप्लोमा भी है, ठीक है, डिग्री नहीं है, डिप्लोमा है, स्टैट्स, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स, ओके, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, इकोनोमेट्रिक्स, तो वो भी एक्सेप्टेबल होगा। कंडीशन क्या है, कंडीशन यह है कि आपका डिप्लोमा जो है, इट इज रिकॉग्नाइज्ड एज इक्विवेलेंट टू अ मास्टर्स डिग्री। अगर उस डिप्लोमा को डिग्री के इक्विवेलेंट माना जाता है बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ओके, तो वो इट विल कम अंडर, यू विल बी एलिजिबल फॉर दैट, ठीक है। तो ये कुछ कंडीशंस दी हैं फॉर डिफरेंट स्ट्रीम्स। आई होप दिस वीडियो मस्ट हैव been helpful, must be helpful to you, because काफी doubts रहते हैं, काफी queries आती है मेरे पास regarding eligibility, telegram पे भी query आती है, और sometimes on YouTube also I get some queries, so I thought this is appropriate time to make this video, so that आपके जो doubts हैं वो clarify हो जाएं regarding eligibility। बाकी जब notification आती है तो actual information हमें तभी मिलती है regarding those cut-off dates, लेकिन as of now I think this is the most relevant information जो मैंने आपको दी है। चलिए, on that note, I'll end the session here. Okay, कोई doubt आपका होगा तो आप chat, comment में नीचे पूछ लेना. Okay, चलिए, all the very best guys, take care, goodbye, have a nice day.